ला रे सुखा दियो ला भाग गेली रे उड़ उड़ उन रे मुड़िया सुखाओ ना मुड़िया सुखाओ मुड़िया सुखाओ मुड़िया सुखाओ रे मुड़िया सांस लेने लग गया मम्मी भाग कर रहा रे यहाँ सुखा बलवा ऐसे करो ना रे पोछ दो ना देखो देखो सुंदर मुड़िया सुखा रहे छोड़ दे ले बना ले ला बाकी तो ले पकड़ो भी तब ना ना करो। तो आप लोग का एक्सपीरियंस कैसा लगा? हेलो गाइस बताइए। मीको से जानते हैं कि उसको कैसा लगा नहा के, बताइए। कौन बता रहा था? चीकू बता रहा है अच्छा लगा इसको।